অবশেষে বাংলাদেশের টাইগার ছিড়ার আসল রহস্য বেরিয়ে এলো। সেদিন ইন্ডিয়ানরা বাংলাদেশের টাইগারে ছিড়া ছিড়া টাইগার শুয়েবে টাইগার ছিড়া বাংলাদেশকে অপমান করছিল এবং সেই অপমান। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम स्वैन है, आप देख रहे हैं स्वैन रिएक्शंस। यहाँ पर जी बात करेंगे किस तरह इंडिया की जानिब से बांग्लादेश के लोगों के दिलों को दुखाया जाता है, उनकी जो फीलिंग्स हैं उनका मजाक उड़ाया जाता है, उनको हर्ट किया जाता है। बांग्लादेशी अगर इंडिया में जाते हैं तो किस तरह उनकी इंसल्ट की जाती है, उनको इज्जत नहीं दी जाती, इस चीज़ पे कोई बात नहीं करता। यहाँ जी बांग्लादेशी ने बता दिया है कि बांग्लादेशी उनका जो लाइक एक नेशनल जो ठीक है एक साइन है वो है जी टाइगर। टाइगर का साइन जो है ना बांग्लादेशियों का नेशनल साइन है। बांग्लादेशी जब वो टाइगर लेके इंडिया में गए, इंडिया के स्टेडियम में गए, वहाँ पे जब इंडिया बांग्लादेश का मैच हुआ तो किस तरह बांग्लादेशियों का मजाक उड़ाया गया, किस तरह बांग्लादेशियों के इस साइन को चीर फाड़ के रख दिया गया, किस तरह बांग्लादेशियों का अपमान किया गया। अभी मैं आप लोगों के साथ ये वीडियो शेयर करूँगी जिसमें बांग्लादेशी ने बकायदा अपनी जो फीलिंग्स हैं वो बताई हैं उन तमाम लोगों को जो ये बातें करते हुए नज़र आ रहे हैं कि बांग्लादेशी जो है रिलीजन की वजह से इंडिया को पसंद नहीं करते और पाकिस्तान को सपोर्ट करते हैं। यहाँ पे बांग्लादेशी ने अपने दिल की बात कही है और यहाँ पे यकीनी तौर पे उसने पूरे बांग्लादेश के दिल की बात कही है। अभी ये रिपोर्ट आप लोगों के साथ देखते हैं, ये रिपोर्ट आप लोगों ने आखिर तक देखनी है। वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ मेरे चैनल को जी लाजमी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाजमी लाइक किया करें। तो चलते हैं जी देखते हैं वीडियो। অবশেষে বাংলাদেশের টাইগার ছিড়ার আসল রহস্য বেরিয়ে এলো। সেদিন ইন্ডিয়ানরা বাংলাদেশের টাইগারে ছিড়া ছিড়া টাইগার শুয়েবে টাইগার ছিড়া বাংলাদেশকে অপমান করছিল এবং সেই অপমানের জের ধরিয়া বাংলাদেশ সাথে ইন্ডিয়ার একটা যুদ্ধ মানে কথা কাটাকাটি থেকে ধরে ফেসবুকে সব জায়গায় গরম হয়ে গেছিল যে বাংলাদেশ ইন্ডিয়া বাংলাদেশকে অবহেলা করছে, বাংলাদেশের টাইগারকে ছিড়া বাংলাদেশকে অপমান করছে। সেদিন এরপরে ইন্ডিয়া যখন হেরে গেছিল ওয়ার্ল্ড কাপে, বাঙালি সমর্থকরা ইন্ডিয়ার বিপক্ষে গিয়া জয় কি করছিল আপনার বিজয় মিছিল করছিল এবং সবাই ঈদ মুবারক সেলিব্রেশন করছিল, সেটাতে ইন্ডিয়ানরা খেপে গেছিল। খেপে মনে করেন বাংলাদেশ আর ইন্ডিয়া দুই দেশের মধ্যে একটা ট্রল, একটা উল্টা পাল্টা কনভারসেশন সব কিছু জুড়ে হয়ে গেছিল এবং সেই আসল রহস্য আজকে বেরিয়ে আসলো। ইন্ডিয়ার এক লোকের মাধ্যমে আমি আসল ঘটনা আজকে বের হতে পারলাম। সেদিন টাইগার শুয়েবের টাইগারটা ছিঁড়েছিল, কে ছিঁড়েছিল? ইন্ডিয়ার 5 থেকে 6 জন ছেলেরা। আমি আবারও বলতেছি ইন্ডিয়ার 130 কোটি মানুষ কিন্তু ছিঁড়ে নাই, ইন্ডিয়ার 130 কোটি মানুষ এই টাইগারটা ছিঁড়ে নাই, ছিঁড়েছিল মাত্র 4 থেকে 5টা উৎসুক জনতা। তারা টাইগার শুয়েবের টাইগারটা ছিঁড়েছে উড়িয়ে ফেলাইছিল এবং টাইগার শুয়েব কান্নাকাটি করে দেখাইছিল যে ইন্ডিয়ানরা কত খারাপ, তারা আমাদের টাইগারকে অপমান করছে, বাংলাদেশকে অপমান করছে, এইগুলো তারা দেখাইছিল। কিন্তু এর কিছুক্ষণ পরের ঘটনা কিন্তু কেউ জানে না। এর কিছুক্ষণ পরেই বিসিসিআই মানে ইন্ডিয়ার যে ক্রিকেট বোর্ড তারা দেখলো যে বাংলাদেশের প্রতীকের সাথে তারা অন্যায় করছে, অপমান করছে, এটা ঠিক না, এটা অন্যায় করছে, খেলার জুসে তারা অপমান করছে বাঙালিদেরকে। তখন টাইগার শুয়েবকে ডাইকে নিয়ে মনে করেন বিসিসিআই নতুন একটা টাইগার কিনে দেয় এবং স্টেডিয়ামে তাকে হাজার হাজার সমর্থকরা দেখলো যে আসলে টাইগার শুয়েবের সাথে অন্যায় হয়েছে, বাংলাদেশের যে প্রতীককে নিয়ে তারা মজা করছে। তখনই টাইগার শুয়েবকে সবাই সরি বলে এবং তারা বলে ভাইয়া আপনি আমাদেরকে ক্ষমা করে দেন বা আমরা হয়তো বুঝতে পারি নাই যারা যারা এই কাজটা করছে, আমরা সত্যি লজ্জিত। ইন্ডিয়ানরা সেদিন সরি বলছিল, ইন্ডিয়ানরা সেদিন টাইগার শুয়েবকে সরি বলছিল এবং এই কথাগুলো কিন্তু মিডিয়াতে আসে নাই। ইন্ডিয়ানরা যে মনে করেন তাদের এই যে কাজের জন্য যে কয়েকটা ছেলে যে অন্যায়টা করছিল এই অন্যায়টা কিন্তু ঠিক না এবং এটার ভিত্তিতে কিন্তু ইন্ডিয়ানরা বুঝতে পারছে যে কিছুরা মানুষ যারা যারা ছিল স্টেডিয়ামে সবাই বলছে যে 4-5 জন এই কাজটা করছে, তারা অন্যায় করছে, তাদের পক্ষ থেকে আমরা সরি। এবং তারা ওই দিন তারা কি করছে জিনিসটা নিয়ে মানে কুলজ্জা বোধ করছে যে আমাদের দেশকে তারা অপমান করছে, আমাদের দেশে থেকে তারা অন্য দেশকে অপমান করে তা আমাদেরকে অপমান করছে এবং সেদিন ইন্ডিয়ানরা মনে করেন ক্ষমা চাইছে। এ কথাগুলো ভাই মিডিয়াতে আসে নাই, এ কথাগুলো মিডিয়াতে আসে নাই, সবাই সবাই ধরে নিছে বাংলাদেশ ইন্ডিয়াকে অপমান করছে। রিপোর্ট আপ লোগনে দেখি হ্যায় ইয়াহাঁ পে জি ইয়ে লড়কি নে কাফি আচ্ছি বাতেন কি হ্যায় কি ও ওয়াক্ত জব হাম জো হ্যায় ওয়ার্ল্ড কাপ কে লিয়ে জো বাংলাদেশি ফ্যানস হ্যায় ওয়ার্ল্ড কাপ দেখনে কে লিয়ে ইন্ডিয়া মে গয়ে
इंडिया के स्टेडियम में वहाँ बांग्लादेशियों के साथ जो सलूक हुआ, टाइगर श्रॉफ के साथ जो सलूक हुआ, उसको किस तरह हैरेस किया गया पूरे तरीके से। और आई थिंक ये लोग जो है ना बहुत जाहिल होते हैं जो इस तरह की हरकतें करते हैं। लाइक आप एक बड़े स्टेडियम में मौजूद हैं, आप वर्ल्ड कप की जो नुमाइंदगी है वो कर रहे हैं, उसको होस्ट कर रहे हैं, ठीक है, और आप जो है अपनी मेहमान टीम के जो फैंस हैं उनके साथ आप ये सलूक कर रहे हैं, इंतहाई लाइक गिरी हुई हरकत है। कि एक तरफ आप जी होस्ट कर रहे हैं मैं, ठीक है, पूरा का पूरा जो वर्ल्ड कप है, और दूसरी तरफ जो जाहिल किस्म के लोग हैं वो ये हरकतें कर रहे हैं, ठीक है। तो किसी ने इस पर ऐसा बात नहीं की कि ये चीज़ क्यों हुई है, और इस पर जो है असूलन तो इंडिया को माफ़ी मांगनी चाहिए थी, BCCI को माफ़ी मांगनी चाहिए थी, ठीक है, इंडियन ऑफिशियल्स को माफ़ी मांगनी चाहिए थी, लेकिन कुछ हुआ नहीं, हुआ किसी ने कुछ नहीं किया, ठीक है। तो जाहिर सी बात है आप दूसरों के जो फीलिंग है उनको हर्ट करेंगे, उनके जो सिंबल्स हैं उनका मजाक उड़ाएंगे, उनके जो एक नेशनल साइन है जो टाइगर है, ठीक है, आप उसको पकड़ के चीर फाड़ रहे हैं, आप उसको उछाल उछाल के फेंक रहे हैं, हंस रहे हैं, ठीक है। पूरी जो हरासमेंट होती है ना, यहाँ पे हरासमेंट का केस भी हो सकता है इन लोगों पे, लेकिन यहाँ पे कोई एक्शन नहीं लिया गया, ठीक है, कोई किसी किस्म का एक्शन नहीं लिया गया। और बांग्लादेश से किसी किस्म की जो, ठीक है, क्या बोलूँगी इसको, माफ़ी जो है वो नहीं मांगी गई। तो अब यहाँ पे ये मुद्दा जो है इनके लिए बहुत बड़ा बना हुआ है कि आखिर बांग्लादेशियों ने खुशी का इजहार क्यों किया। बांग्लादेशियों ने खुशी का इजहार किया, जारी सी बात है आप उनकी फीलिंग्स कॉन्टीन्यूसली हर्ट कर रहे हैं, ठीक है, अब उनकी जो एक नेशनल साइन है आप उसको उछाल उछाल के चीर फाड़ के आप, ठीक है, कह के लगा रहे हैं, आप दुनिया के सामने जो है उसका मजाक उड़ा रहे हैं। तो ऐसे में आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं, जब भी आप किसी का मजाक उड़ाएंगे तो आपको बदले में कुछ अच्छा तो नहीं मिलेगा ना। तो जाहिर सी बात है उन्होंने इंडिया की हार पर जो है खुशी का इजहार करके अपने जो दिलों की भड़ास है उसको निकाला। अब इसमें क्या इशू बना हुआ है, पहले आप लोग इशू उठा लेते, ठीक है, कोई आप, ठीक है, बकायदा संजीदगी का मुजाहरा करते और बांग्लादेशियों से माफ़ी मांग लेते कि हमने जो है, हमारे जो कुछ लोग हैं, हमारे जो कुछ जाहिल लोग हैं, उन्होंने जी हम बांग्लादेशियों के दिलों को जो ठेस पहुंचाई है, बांग्लादेशियों का अपमान किया है, तो हम जो है माफ़ी मांगते हैं बांग्लादेश से। अब यहाँ पर इंडिया के अकॉर्डिंग तो बांग्लादेश बहुत क्लोज फ्रेंड है, ऐसे में ये क्या हरकतें जो की जाती हैं कि बांग्लादेशियों को इज्जत तो बिल्कुल नहीं दी जाती इंडिया में। तो ऐसे में जो हरकतें होती हैं तो जाहिर सी बात है बांग्लादेशियों के दिल में मोहब्बत तो नहीं होगी इंडिया के लिए। इंडिया में जाके अगर उनके साथ ऐसा सलूक होता है तो वो इंडिया से कैसे मोहब्बत कर सकते हैं। तो जाहिर सी बात है जो आग उनके अंदर जो फीलिंग्स उनकी हर्ट हुई, उसी वजह से जो बांग्लादेश है उनकी जानिब से खुशी का इजहार किया गया, खुशियाँ मनाई गई। तो इसमें कोई बुराई नहीं है, अगर उन्होंने खुशी का इजहार किया है तो अगर आप दूसरों का मजाक उड़ा सकते हैं ना, तो उसके बदले में कुछ होने वाले जो रिएक्शंस है ना उसको भी एक्सेप्ट करने की जो हिम्मत है आप में होनी चाहिए। अगर आप वो सब कुछ नहीं कर सकते तो आपको इस तरह की चीज़ें करने का भी कोई हक नहीं है कि आप दूसरों के सिंबल्स उठा के उनको चीरें फाड़ें, ठीक है। तो ये चीज़ जो है ना, मैं बिल्कुल, मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड होता है। अगर इंडिया सही है तो मैं इंडिया को सही कहूँगी, अगर यहाँ पे बांग्लादेश सही है तो मैं बांग्लादेश को सही कहूँगी। तो मैं ये नहीं कि मैं अनफेयर किसी को सपोर्ट नहीं करती, ठीक है। तो अब यहाँ पे अगर बांग्लादेश ने ऐसा कुछ किया तो बांग्लादेश ने किसी के साइन को उठा के नहीं फाड़ा, किसी के झंडे को नहीं फाड़ा, किसी के ऊपर कह के नहीं लगाए, ठीक है। अब यहाँ पे खुशी का इजहार किया है, बस ऑस्ट्रेलिया के हक में किया है या इंडिया के हार पे किया है, इससे इंडिया को कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। आप लोग क्या कहेंगे इस हवाले से, आप लोगों का क्या कहना है, आप लोग जो भी कहना चाहते हैं लास्ट में बताएं कमेंट सेक्शन में। वीडियो को लास्ट में लाइक करें। अगर आप लोग मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो आप मुझे फेसबुक के पेज पर फॉलो करें, वहाँ पे जो मेरा पेज है उसको फॉलो और लाइक करें। आई विल सी यू गाइस टिल देन, टेक केयर।